कल्लू जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए कल्लू जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। प्यार का तेरे यकीन बन जाऊं, कल्लू जी प्यार का तेरे यकीन बन जाऊं, दर्द में तेरे सुकून बन जाऊं, कि दर्द में तेरे सुकून बन जाऊं। तुम रखो कदम जिस जगह पर भी, भगवान करे वो मैं जमीन बन जाऊं, भगवान करे वो मैं जमीन बन जाऊं।